का स्वागत है। आज हम बात करेंगे काइलाजिन टोटल का। इसमें होता है बेसिकली लियोसिटिजन, मोंटेलोक्लास्ट और अम्ब्रोक्सोल, जो एक एलर्जी तरह की खांसी में काम आता है, जैसे जुकाम और एलर्जिक खांसी कफ के साथ। तो ये मौसमी जो इस समय चल रहा है, सर्दी जुकाम खांसी, अगर इसमें आप इस टैबलेट को लें तो काफ़ी रिलीफ मिलेगी आपको। और मेरे साथ इसी तरह की वीडियो के लिए जुड़े रहें, कभी भी कमेंट पूछ सकते हैं।